अस्सलाम वालेकुम। ये हमारे पास एलईडी का कार्ड है। इसमें ना साउंड की प्रॉब्लम है, आवाज़ नहीं आती है। तो ये आपको नज़र आ रहे होंगे कैपेसिटर दोनों, ये जल गए हुए हैं। अभी हम ना इनको चेंज करेंगे। काविये की मदद से इनको उतार लेते हैं। पहले स्टिप वगैरह उतार लेते हैं। अभी पहले अच्छी तरह से ना सोल्ड कर लेते हैं, ताकि आप सोल्ड करा और कैपेसिटर बाहर आ जाए। जी हम सोल्डर लगा लेते हैं ताकि कैपेसिटर जल्दी से बाहर आ जाएंगे। ये एक उतार लिया, कैपेसिटर उतार के रख दिया हमने। अभी दूसरा उतारते हैं। थोड़ा सा सोल्डर फिर लगा लेते हैं। ये जनाब हमने दूसरा कैपेसिटर भी उतार लिया। ये दोनों ना फट गए थे। अभी हम इसमें से ना न्यू लगाते हैं। कोई पुराने कार्ड से उतार कर इधर लगा देते हैं। पहले इस कार्ड की थोड़ी सी सफाई कर लेते हैं, जो है ना गट्टा मिट्टी लगा हुआ है, जो है ना वो साफ़ हो जाएगा। ये कार्ड हमारा हो गया क्लियर। चलो जी, अब इसकी थोड़ी सी सफाई कर लेते हैं। ये कैपेसिटर हमने उतारने हैं दोनों। ये हमारे पास ख़राब कार्ड पड़ा था, उसके जो है ना मैंने कहा कैपेसिटर उतार लेते हैं साउंड वाले। इस पे भी थोड़ा थोड़ा सोल्डर लगा लेते हैं, जैसे हमने दूसरे कार्ड पे लगा के उतारा था। दूसरी साइड से ना कैपेसिटर जो है ना गर्म हो जाता है। काविया जैसे लगा हुआ है ना, काविया गर्म है तो कैपेसिटर भी दूसरी साइड से गर्म हो गया। ये जनाब कैपेसिटर हमने उतार लिया है। तो अभी हम इसको साइड पे रख देते हैं। दूसरा भी उतारते हैं इसी तरह। 220 वोल्ट 16। ओके हो गया। यही हमने लगाना है जनाब उधर। अब चलो अब दूसरा उतार लेते हैं। इसी तरह से हमने ना दूसरा कैपेसिटर भी उतार लेना है। तो थोड़ा सा सोल्डर लगा देते हैं। लो जी, हमने दूसरा भी उतार लिया है। अब इनको हम ना उधर लगाएंगे पहले वाले कार्ड में। ये कार्ड साइड पे कर देते हैं। ये कार्ड है हमारा, जिस पे हमने अभी कैपेसिटर ये लगाने हैं। जमा माइनस का ख्याल रखना है, ठीक है ना। माइनस जो है, जहाँ पे माइनस है उधर वाली साइड पे माइनस लगानी है। ऊपर लिखा होता है जमा माइनस है। ये जनाब हमने एक कैपेसिटर जो है ना फिट कर दिया है, सोल्ड कर रहे हैं। थोड़ा सा सोल्डर लगा लेते हैं ऊपर से।
रवि की मदद से सोल्ड कर लेते हैं। ये जनाब कैपेसिटर लग गए हमारे, अभी दूसरा लगाते हैं। ये हमारा दूसरा कैपेसिटर आ गया। थोड़ी सी जो है इसकी ना टांगे सीधी कर लेते हैं। जमा माइनस का ख्याल रखना है। ये जनाब दोनों कैपेसिटर हमने लगा दिए हैं, ओके हो गए हैं। अब आपका कार्ड जो है ना 100% जो है ना आवाज़ देगा। ये चेक कर लें भाई।